हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आई होप कि अच्छे हो गए आप सब। ये देखो मेरी शारिका उठ चुकी है और एक को खांसी हो रही है बहुत ज़्यादा। क्यों हो रही है बच्चा को मेरे? क्यों हो रही है? मेरे को गर्म पानी शायद देते हैं, पहले ब्रश कर लेती हूँ मैं, हाँ फिर देती हूँ। ओके। और ये देखिए मैं ब्रश करके आ गई और मैंने चाय बनने रख दी है। मेरी चाय बन रही है, जल्दी से चाय बना लेती हूँ, फिर पति देव को उठाती हूँ जाके। सारिका तो उठ गई है। तो गुड मॉर्निंग, चाय पी लो। तो आ जाओ आ जाओ आ जाओ। खांसी क्या हुआ? क्या हमने आठन किचन में शायद तो ठंडे होंगे ना। क्या करो यार, ये कब से हो? और इसको कितनी दवाई पिलाई रात को, तब भी रात को तो खांसी नहीं हुई ना, सुबह उठते तो खांसी फिर शुरू हो गई है। क्या करूं मैं? उठ गई वो। अभी क्या पिला इसको? अभी तो मैंने शहद दिया है इसको। अभी दूध लाई हूँ, दूध पी ले थोड़ा सा ना, फिर देती हूँ दवाई इसको। उठो चाय ले लो। मम्मी? हाँ बेटा। बाबू उठ गया? बाबू उठ गया? हाँ तो अरे गुड मॉर्निंग अक्षु। गुड मॉर्निंग बच्चों। गुड मॉर्निंग। अरे बाबा रे, बहुत खांसी हो रही। देखो इसको, मेरी बच्ची को देखो। बाबू भी आपको देख रहा है। अक्षु देख रही है आपको। हाँ हंस रही है। आप बोल रहे हो तुम। उठो उठो। तो ये देखो ये उठ चुके हैं हमारे पति देव। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। अब थोड़ा पानी पियो। पानी रोज रोज पानी पियेंगे चाय पीने से पहले? हाँ तो सुबह उठ के पहले पानी चाहिए होता है ना पापा को। ये कोई बात होती है? ना करो ऐसे। देखो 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 कैसे खिला रही है। देखो उसको, उसके ऊपर मत बैठ जाइयो। नीचे हो जाए, उसके पैर भी दबा ले। देख पैर। ये लड़की कैसे खिलाती है उसको, देखो। ये लो चाय। तो फ्रेंड देखो हम चाय पी रहे हैं, आप भी चाय पी लो। मैं तो ब्रश वगैरह करके आ गई हूँ और ये भी उठे ना, बिस्तर में चाय चाहिए होती है। ये तो आँख नहीं खुलती जब तक चाय नहीं मिलती इनको। देखो अभी भी आंखें नहीं खुल रही इनकी। चलिए चाय पी लेती हूँ मैं, और आप लोग हमारे ब्लॉग में बने रहिए कंटिन्यू। फिर मिलती हूँ अभी थोड़ी देर में। ये देखो क्या कर रहे हो? फोन में देख रहे हो? हाँ। दो सॉक्स पहने ना, इधर तक नहीं आ पाएगा मेरा पैर। हाँ कोई बात नहीं। पापा यस, मैंने 2 सॉक्स पहने हैं ना, रेडी हो रहे हैं। यस। एक गुंडे मवाली जी काम हूँ क्या कर आप? देखो पापा क्या बन रहे हैं। ये देखो कैसे बांधते हैं, कैसे पैक होके जाते हैं बाइक पे। देखो आपके पापा। मेरे पापा ये क्या बन रहे हो? देखो सारी का हेल्प कर रही है ना। आप फोन में देखते रहोगे ना ना, ऐसे नहीं करते। सॉरी बेटी करो। देखो पापा जा रहे हैं, पापा को बाय करो। बाय पापा। बाय सिंगा। आई लव यू पापा बोलो। हेलो बाबू। फ्रेंड्स अभी हस्बैंड जा चुके हैं और मेरे बाकी का सारा काम भी हो गया है। सारिका भी नहा ली है, अक्षु भी नहा ली है। और अभी जो है ना मैं लाइनिंग के लिए कपड़ा ढूंढ रही थी। और ये जो है ना मेरे लाइनिंग बहुत टाइम से रखी हुई है। जब मेरी शॉप थी ना
कॉस्मेटिक की और मैं स्टिचिंग का भी काम करती थी। तो ये जबकि मेरे लाइनिंग रखी हुई है, इसको कम से कम 2 साल हो गए होंगे, नहीं ज़्यादा ही हो गए होंगे, 2-2.5 साल हो गए होंगे रखे। तो ये अभी काफ़ी तो मैंने दे दिए थे, थोड़े बहुत रख लिया था। तो अभी भी मेरे जैसे कभी कोई सिलती हूँ तो काम आ जाता है। सारिका ना काफ़ी दिन से मेरे पीछे पड़ रही है, मम्मा मेरा सूट सिल दो। उसको ना पटियाला सूट सलवार पहनने का बहुत मन कर रहा है। उसका ना काफ़ी टाइम पहले मैंने उसका सिला था, तो वो छोटा हो गया है, तो वो कह रही पहनने के लिए। तो मैं चलो सिल देती हूँ। तो मैं ना एक ब्लाउज़ का पीस पड़ा हुआ है येलो कलर का, तो मैं चलो उसका कुर्ता बन जाएगा। और सलवार का ना रेड सलवार बना दूँगी, उसका कपड़ा ख़रीद के ले आऊँगी। तो इसी के लिए ना मैं अभी लाइनिंग ढूंढ रही थी। तो ये लाइनिंग भी खैर मिल ही गई है उसके लिए, येलो कलर की। मैंने सोचा पहले देख लेती हूँ, अगर इसमें मिल जाएगा तो ठीक है, नहीं तो फिर लाइनिंग भी मेरे को ख़रीद के लानी पड़ेगी। तो लाइनिंग तो मुझे मिल गई है। तो अब सिलेंगे सारिका का सूट। खुश हो जाएगी सूट पहन के, उसे बड़ा शौक चढ़ रहा है आजकल सूट पहनने का। तो मैं चलो उसका बना देते हैं। तो अभी जो है देखो मैं कटिंग करने लगी हूँ। अभी थोड़ा टाइम था, सारिका भी खेल रही है और अक्षु भी अभी जग रही है, खेल रही है। तो मैंने सोचा चलो तब तक मैं सूट कटिंग कर लेती हूँ। तो मैं अभी काट रही हूँ इसका सूट, और सलवार का भी कपड़ा ख़रीद के नहीं लाई हूँ, कल जाऊँगी ख़रीदने के लिए। तो फ्रेंड्स, आपको आज की वीडियो कैसी लगी, वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और चैनल पर न्यू है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं न्यू ब्लॉग में। बाय बाय।